Dramatic visuals of the October 31st incident has come to the fore, showing how the Assam Rifles armored vehicle came to the rescue of Manipur Police Commandos led by an Inspector General when they were en route 𝗪𝗁 to provide reinforcement for the forces there. Have a look. चिंता मत करो तुम लोग। इनको ऊपर में फायर किया है इन्होंने। लेटे हुए हैं ना। इनको कवर देना है, इनको कवर देना है। पीछे जाओ, ये पीछे गोली लगी है शायद। हाँ, पीछे गोली लगी है क्या इसको? नहीं नहीं, चलो नहीं। चलो थोड़ा रुको, थोड़ा रुकिए और थोड़ा रुको, बोलेरो के पास चलो। चलो और पीछे और थोड़ा चलो। इनको ऊपर में फायर कर रहे हैं। वो तिगड़ी है साहब, वो देखिए, वो सामने देख रहे हो। हट हट हट, एकदम एक्यूरेट है। डिस्टेंस भी है। ये देखो, पीछे ले जाओ, पीछे ले जाओ। उनको दाहिने में ले जाओ, उनको कवर दो, पुलिस वालों को कवर दो। दाहिने में ले चलो, दाहिने में ले जाओ, पुलिस वालों को कवर दो, पुलिस वालों को कवरिंग दो। और थोड़ा सा तिरछा कर दो 𝗪𝗏𝗃 को। वो ऊपर में बैठ के फायर करा उधर से। हाँ, वो बैठा हुआ है उधर, और तिगड़ी से पाव में लगा हुआ है। इसका पीछे से आ जाओ। रुक यार, किसका प्रोटेक्शन में आ जाओ, 𝗪𝗏𝗃 की प्रोटेक्शन लाओ। ऊपर में आ जाओ, ऊपर में आजा अंदर आजा सर, अंदर आजा बैठ। गोली लगा, हट जाओ सब कोई पीछे। उसको गोली लगा यार, वो आगे वाले को ज्यादा गोली लगा है सब। वो एक है, उसको ज्यादा लगा हुआ है, वो चल नहीं पा रहा है बेचारा, रेंग रहा है वो। आजा सर, बैठो सर, इधर सेफ में रखना, सेफ में कर, बंदूक सेफ में कर। कोई नहीं कुछ नहीं सर, कुछ। बैठो कोई नहीं कुछ नहीं सर, कुछ हो रहा है, वो बेशुद्ध हो रहा है। लगा गोली ये इसका बंद करो दरवाजा बंद करो, मेरा एक पकड़। करी घुमा पीछे में, आगे कर। अरे उधर नीचे तरफ ले जाओ, पीछे में। यहाँ से निकलना पड़ेगा साहब, बहुत ब्लीडिंग हो रहा है। राइट साइड। हेलो, बहुत ब्लीडिंग हो रहा है सर। आई मीन द मिडल ऑफ फायर। ब्रो, कुछ नहीं होगा। बेहोश हो रहा है सर, दो गोली मारे उसका। कुछ नहीं हो जाएगा। इधर डॉक्टर है, डॉक्टर है हमारे पास, हो जाएगा सर, हो जाएगा, चिंता मत करो।